तो दोस्तों ये है Realme 12X 5G। ये स्मार्टफोन इंडिया मार्केट में 2 अप्रैल को लॉन्च हो रहा है और लॉन्च होने से पहले इस स्मार्टफोन की प्राइस स्पेक्स वगैरह लीक होकर सामने आ गई है। इसमें आपको 6.72 इंचेस की IPS LCD डिस्प्ले मिलेगी 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ और MediaTek Dimensity 6100 प्लस प्रोसेसर देखने को मिलेगा जो कि बेस्ड है 6nm पर। और बात करें रैम एंड रोम की तो इसमें आपको 2 वेरिएंट देखने को मिलेंगी, 8GB रैम 128GB रोम एंड 12GB रैम 128GB रोम और 5000 mAh की बैटरी 45 वोल्ट फास्ट चार्जिंग के साथ और 50 MP का रियर कैमरा, 2 MP का डेप्थ सेंसर एंड 8 MP का सेल्फी कैमरा। फाइनली बात करें प्राइस की तो Realme ने ऑफिशियली बता दिया है कि प्राइस 12,000 के अंदर रहने वाली है।